क्या आपके भी घर में ये कफ सिरप है तो इसको जल्दी से जल्दी बाहर फेंको। एक ऐसी दवा है जिससे पिछले 2 दिन में बहुत सारे बच्चों की किडनी फेल हो गई है। रिसेंटली रिपोर्ट के हिसाब से मध्य प्रदेश के दामोह डिस्ट्रिक्ट में बहुत सारे बच्चों की तबीयत बिगड़ गई ये कफ सिरप लेने के बाद, जिसे डॉक्टर्स ने देखा कि बच्चों की किडनी काम करना बंद कर देती है। और लैब टेस्ट में पता चला कि इस सिरप में डाई इथाइलिन ग्लाइकोल और इथाइलिन ग्लाइकोल जो है मिले हुए हैं। ये वही केमिकल्स हैं जो नॉर्मली पेंट और ब्रेक फ्लूइड में यूज किए जाते हैं, लेकिन ऐसी खतरनाक केमिकल्स को भी आजकल मेडिकल में यूज किए जाते हैं। अगर ऐसी केमिकल्स थोड़ी सी भी अगर बॉडी में चले जाती है तो इससे क्या होगा कि आपको यूरिन कम होने लगेगी, डिहाइड्रेशन होने लगेगा, वोमिटिंग होने